नमस्कार स्टुडियोत मैं प्रियंका धनशिरी महकुमार महकुमाधिपति कार्यालय सम्मुखत प्रतिबाद नामभर्ती पर वंचित छात्र छात्री और छात्र छात्री वंचित छात्र छात्री करतीबाद उल्लेख जो यार एक बुजन संख्यक छात्र छात्री मेट्रिक और हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण हर विपरीते महाविद्यालय समूह छात्र छात्री पढ़ाक आसन सीमित हत एक बुजन संख्यक छात्र छात्री नामभर्ती वंचित हबलगिया सहे आज सरपथार महाविद्यालय छात्र एकता सभा और आसुए धनशिरी महकुमार महकुमाधिपति कार्यालय सम्मुखत प्रतिबाद सब्यस्त कर এই সন্দৰ্ভত আমাৰ সাংবাদিক দেৱাশীষ গৌতমৰ বিশেষ প্ৰতিবেদন হয় মই বৰ্তমান উপস্থিত আছোঁ ধনশিৰি মহকুমা মহকুমাধিপতি কাৰ্যালয়ৰ সন্মুখত আৰু ইয়াত ছাত্ৰ যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰী এবাৰ হাইস্কুল আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডাৰী মেট্ৰিক উত্তীৰ্ণ হৈছিল তেওঁলোকে নাম আৰু এক বুজৰ সংখ্যক ছাত্ৰ ছাত্ৰী নামভৰ্তি বা বঞ্চিত হৈছে আৰু সেইসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰী আজি ইয়াত স্মাৰক পত্ৰ দিবলৈ আহিছে প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰিছে কাৰণ বিদ্যালয়সমূহত ছিটৰ অভাৱ নামভৰ্তিৰ কাৰণে বঞ্চিত হৈছে মই প্ৰথমতে আপোনাৰ ওচৰত যাব বিচাৰিছোঁ এইবাৰ বুজৰ সংখ্যক ছাত্ৰ ছাত্ৰী উত্তীৰ্ণ হ'ল পৰীক্ষা নহ'ল কিন্তু এতিয়া নাম লগাব সময়ত যিসমূহ কলেজ আছে সেইবোৰত নামভৰ্তিৰ কাৰণে ঠাই নাই কি ক'ব এই মুহূৰ্তত আচলতে যিটো সময়ত পৰীক্ষা পাতিব লাগিছিলে সেইটো সময়ত চৰকাৰে নিৰ্বাচন পাতিলে আৰু তাৰপাছত কি কৰিলে ল'ৰা ছোৱালীখিনিক স্কুটি আৰু বাইক কিবা কিবি দিব লাগে বুলি আচলতে পৰীক্ষাটোৰ পৰা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক বঞ্চিত কৰি ফ্ৰীকৈ গোটেইসোপা পাছ কৰাই দিলে এতিয়া সমস্যাটো আহিলে এডমিশ্যনত আৰু এডমিশ্যন হোৱাৰ সময়ত যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে এডমিশ্যন পাব লাগে সেইসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে মহাবিদ্যালয়সমূহত এডমিশ্যন পোৱা নাই আৰু এটা বৃহৎ অংকৰ বুজন সংখ্যক ছাত্ৰ ছাত্ৰী আচলতে এতিয়া এডমিশ্যনৰ পৰা বঞ্চিত হ'ব কাৰণ বিগত বছৰতকৈ সৰ্বাধিক অসমৰ ইতিহাসত এইবাৰে 93 ছাত্ৰ ছাত্ৰী পাছ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে আৰু এই ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক এতিয়া চৰকাৰে যদি এডমিশ্যনৰ সুব্যৱস্থা কৰি নিদিয়ে এই ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে উচ্চ শিক্ষাৰ পৰা বঞ্চিত হ'ব আমি এটা জানো যে মৌলিক অধিকাৰ আৰু প্ৰত্যেকগৰাকী ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে এই অধিকাৰ কিন্তু সাব্যস্ত কৰিব লাগিব নহ'লে কিন্তু চৰকাৰে যদি অতি শীঘ্ৰে অসম চৰকাৰ বা অসমৰ শিক্ষামন্ত্ৰীয়ে যদি অতি শীঘ্ৰে একো বিহিত ব্যৱস্থা ইয়াৰ ওপৰত গ্ৰহণ নকৰে বা বিদ্যালয়সমূহত শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীৰ সংখ্যা বৃদ্ধি নকৰে বা বিদ্যালয়ত আন্তঃগাঁথনি উন্নয়ন নকৰে তেতিয়াহ'লে কিন্তু আমি এই ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক লৈ এটা বৃহত্তৰ আন্দোলন কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম হয় নিশ্চিতভাৱে এইবাৰ বুজন সংখ্যক ছাত্ৰ ছাত্ৰী উত্তীৰ্ণ হৈছিল এইবাৰ পৰীক্ষা পতা নহ'ল পৰীক্ষা পতা নোহোৱাৰ পিছত বুজন সংখ্যক ছাত্ৰ ছাত্ৰী যিটো মাৰ্কিং ব্যৱস্থা কৰা হৈছিল তাৰ দ্বাৰা পাছ কৰাই দিয়া হ'ল কিন্তু এতিয়া সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈছে এডমিশ্যনৰ সময় কাৰণ নামভৰ্তি কৰিবলৈ বিদ্যালয়সমূহত সীমিত সংখ্যক আসন থকাৰ বিপৰীতে কিন্তু এইসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰী এতিয়া ক'ত নামভৰ্তি কৰিব কি কৰিব তেওঁলোকৰ শৈক্ষিক ভৱিষ্যত অনিশ্চয়তাৰ ফলত গতি কৰিছে কি ক'বা ভণ্টি তোমালোকে পাছ কৰিলা কিন্তু আজি নামভৰ্তি কৰিবলৈ হাবাথু খাবলগীয়া হৈছে ছিট নাই কি ক'বা এই মুহূৰ্তত বৰপেটা কলেজত এখনেই কলেজ আছে ডিগ্ৰী কৰা তেতিয়া আমি সেইখন কলেজত যদি এডমিশ্যন নাপাওঁ আমি যাম ক'ত এতিয়া যদি চৰকাৰে আমাক কোনো ধৰণৰ ব্যৱস্থা নিদিয়ে আমি বেলেগ কিবা উপায় কৰিব লাগিব এতিয়া চৰকাৰে যি কৰি হ'লে আমাক এডমিশ্যনৰ কাৰণে চিহি কিবা কৰি দিয়ক হয় এইসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰী এবাৰ পাছ কৰিছে কিন্তু তেওঁলোকে হাবাথুৰি খাবলগীয়া হৈছে এডমিশ্যনৰ কাৰণে নামভৰ্তিৰ কাৰণে কাৰণ তেওঁলোকৰ বাবে আসন সীমিত সংখ্যক হৈ পৰিছে তোমালোকে পাছ কৰিছে এইবাৰ কি পাছ কৰিলে এবাৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী ছেকেণ্ড ইয়াৰ পাছ কৰিছিলোঁ আমি ছিট নেপালোঁ ক'ত পঢ়িছিলা তুমি আমি সৰুপথাৰ কলেজতে পাইছিলোঁ আমাৰ কলেজৰ ষ্টুডেণ্টে ছিট পাব লাগে আমাক ছিট নিদিলে আমি ক'লৈ যাম আমাৰ মা দেউতা না চাকৰি কৰে না বেলেগ কিবা কৰে যে বাহিৰত গৈ পিনে আমি কিবা লাইন লৈ পঢ়িম জলসিঞ্চন বিভাগৰ মুখ্য কাৰ্যালয়ৰ মন্ত্ৰী পীয়ুষ হাজৰিকাৰ স্বাধীন ভিজিট 357 জনৰ 24 জনে কাৰ্যালয়ত উপস্থিত নাছিল 10 গৰাকীয়ে দিছে আবেদন 14 জনে কোনো আবেদন নিদিয়াকৈ অহা নাই কাৰ্যালয়ত অনুপস্থিত 14 জনৰ দৰমহা কৰ্তন কৰা হ'ব বুলি মন্ত্ৰী পীয়ুষৰ ঘোষণা বানপানীৰ সময়ত সকলোকে দিনে ৰাতিয়ে কাম কৰাৰ আহ্বান জনাইছে জলসিঞ্চনৰ কাৰ্যালয়ত কৰ্ম সংস্কৃতিৰ ভাল লক্ষণ দেখা নাই বুলিও ক্ষোভ পীয়ুষ হাজৰিকাৰ My warning against those who are not here today, unauthorizedly. তেখেতলোকক মই আজি অলপ ক'ব খুজিছোঁ যাতে এইটো কাম নকৰে আৰু মই আকৌ কৈছোঁ খংৰাগ কৰা নাই তেনেকুৱা কাম যাতে নকৰে কিন্তু নিয়মৰ যদিও নিয়মত নপৰে তেখেতলোকৰ এই 14 জনৰ আজিৰ দিনটোৰ দৰমহা আমি কৰ্তন কৰাৰ সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যিহেতু নিয়মত নপৰে কাৰণ যদি আজি যদি মই ইয়াত আনঅথৰাইজ এবচেণ্ট চাই পেলাই একো নকৰাকৈ ওলাই যাওঁ পিপুল উইল কুৱেশ্যন মি দেট ইউ হেভ গিভেন দ্য চান্স নট ডুইং এনিথিং চ' আই হেভ টু ডু আই এম কম্পেলড টু ডু ডেটছ ৱাই আই এম ডুইং কোনো যাতে বেয়া নাপায় আৰু পাৰ্চনেলি যাতে মোক কোনো নোলায় মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যিটো মই কৰিছোঁ প্ৰশাসনিক দায়বদ্ধতা প্ৰশাসনিক সংস্কাৰ বা জাতিটোক অসমক বচোৱা জাতিটোক বচোৱা দেশখনক বচোৱা তাৰ কাৰণেহে কৰিছোঁ মোৰ কাৰো প্ৰতি পাৰ্চনেল গ্ৰাজ নাই আৰু
राज्य आंतजिला जतायात खुली दिया होल किंतु राज्य बास सेवा नैश बास सेवा इतना खुली दिया हुआ ना करोनार संक्रमण रोधर सरकार आंतजिला बास सेवा इतना खुली दिया ना जार फल सोमवार राज्य व्यापक विरोध और प्रतिक्रिया किंतु इमानर पिछतो राज्य प्रवेश करिसे बहि राज्य परा अहा बास बिहारर परा अहा एखन बास आज गुवाहाटी आई एस बी टी धरा पेलाय दिबा नैश बास चालक संथाय সন্থাৰ নেতা তথা লেখক ৰূপম দত্তই এটা ভিডিঅ' ছ'চিয়েল মিডিয়াত শ্বেয়াৰ কৰি উদঙাই দিছে কৰোনাৰ এছঅপিৰ নামত চলি থকা ভেকু ভাওনা বুধবাৰে এক সংবাদমেল আয়োজন কৰি বাছ মালিকসকলে নৈশ বাছ সেৱা চলাচলৰ অনুমতি দিয়াৰ বাবে অনুৰোধ জনাইছিল উল্লেখ্য যে অসমত প্ৰায় 1500 নৈশ বাছ আছে আৰু ইয়াৰ সৈতে 6000ৰো অধিক পৰিয়াল জড়িত হৈ আছে কিন্তু প্ৰশ্ন হৈছে নৈশ বাছ বন্ধ থকাৰ সময়ত বিহাৰৰ পৰা বাছ এখন কেনেদৰে অসমত ইখনৰ পিছত সিখন জিলা পাৰ হৈ আহিছিলে আৰু ইয়াৰ লগে লগে সময় হৈছে এতিয়া বাতৰিৰ পৰা বিদায় লোৱাৰ নমস্কাৰ नमस्कार इस बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूं तेजेंद्र और मेरे साथ है मेरी सहयोगी मनीषा जो सांकेतिक भाषा में खबरों को आप तक पहुंचाएंगी तो आइए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ देश में खाद्य तेलों के घरेलू उत्पादन को बढ़ावा देने और आयात पर निर्भरता कम करने के लिए केंद्र का बड़ा फैसला कैबिनेट ने खाद्य तेल के लिए 11,040 करोड़ रुपए के राष्ट्रीय मिशन ऑयल पाम को दी मंजूरी योजना में ऑयल सीड्स ऑयल पाम का क्षेत्र और उत्पादकता बढ़ाने पर होगा फोकस किसानों को लाभ के साथ ही रोजगार का भी होगा सृजन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज 5.0 का करेंगे शुभारंभ कार्यक्रम के तहत सेवाओं और डीपीएसयू से समस्या विवरण भी जारी किए जाएंगे रक्षा प्रौद्योगिकियों को विकसित करने के लिए स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने की दिशा में बड़ा कदम देश भर में भाजपा की जन आशीर्वाद यात्राएं जारी सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर आज हिमाचल प्रदेश में करेंगे जन आशीर्वाद यात्रा की शुरुआत यात्रा के दौरान कोरोना संबंधी सभी प्रोटोकॉल्स का किया जाएगा कड़ाई से पालन राष्ट्रव्यापी कोरोना टीकाकरण अभियान सफलतापूर्वक जारी देश में अब तक 56,57,00,000 से अधिक कोविड टीके लगाए गए दैनिक आधार पर कल शाम 7 बजे तक 48.81 लाख से अधिक लोगों को लगाया गया वैक्सीन उत्तर प्रदेश सरकार ने स्कूलों में 8वीं तक की कक्षाएं शुरू करने का फैसला किया वहीं नागालैंड में अनलॉक का 5वां चरण आज से शुरू असम में कल शाम से लागू होगा नाइट कर्फ्यू विदेश मंत्री एस जयशंकर ने प्रौद्योगिकी और शांति स्थापना पर सुरक्षा परिषद की खुली बहस की अध्यक्षता की संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों को समकालीन खतरों से सुनिश्चित सुरक्षित करने के लिए 4 सूत्रीय ढांचे का दिया प्रस्ताव पार्टनरशिप फॉर टेक्नोलॉजी इन पीस कीपिंग पहल के समर्थन में भारत और संयुक्त राष्ट्र के बीच समझौते की घोषणा अफगान शहर जलालाबाद में तालिबान विरोधी प्रदर्शनों में करीब 3 लोगों की मौत दर्जन भर घायल वहीं पूर्व राष्ट्रपति अशरफ गनी ने यूएई में ली शरण कहा खून खराबा रोकने के लिए छुड़ा काबुल पैसे ले जाने की खबरों से किया इनकार इस बीच अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने नई अफगान सरकार पर अस्पष्टता के चलते कहा अफगानिस्तान अब IMF संसाधनों का नहीं कर पाएगा उपयोग और नैरोबी में विश्व एथलेटिक्स अंडर 20 चैंपियनशिप में भारत की 4x400 मीटर मिश्रित रिले टीम ने कांस्य पदक जीता जबकि उफा में विश्व जूनियर कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में भारतीय पुरुष फ्री स्टाइल दल ने 1 रजत और 5 कांस्य सहित 6 पदक के साथ किया अभियान का समापन और आइए अब देखते हैं खबरों को विस्तार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में किसानों की आय दोगुना करने की दिशा में कई अहम निर्णय लिए गए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पाम ऑयल के आयात में कमी के लिए 11,040 करोड़ के खाद्य तेल पाम ऑयल राष्ट्रीय मिशन के क्रियान्वयन को अनुमति दे दी है
इस मिशन को केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में क्रियान्वित किया जाएगा। इसमें पूर्वोत्तर क्षेत्र तथा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। इस योजना के तहत देश में वर्ष 2025-26 तक पाम ऑयल के लिए 6.5 लाख हेक्टेयर के अतिरिक्त क्षेत्र को कवर करने और फिर इसे बढ़ाकर 10 लाख हेक्टेयर के लक्ष्य तक पहुंचाने का प्रस्ताव है। पाम ऑयल उत्पादन के लिए कच्चे तेल का दाम केंद्र एक प्रणाली के तहत करेगा। अगर बाजार में उतार चढ़ाव आया, मूल्य कम हुआ, तो अंतर की राशि केंद्र सरकार डीबीटी के माध्यम से करेगा। आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी ने नॉर्थ ईस्टर्न एग्रीकल्चरल कॉरपोरेशन लिमिटेड के रिवाइवल का फैसला लिया है, जिससे उत्तर पूर्व के किसानों को फायदा होगा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज नई दिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज डिस्क 5.0 आरंभ करेंगे। पहले चार संस्करणों की तुलना में डिस्क 5.0 में कई चुनौतियां होंगी। रक्षा प्रौद्योगिकी, उपकरण डिजाइन और उत्पादन क्षमता विकसित करने में स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र का लाभ उठाने की दिशा में ये एक बड़ा कदम होगा। स्टार्टअप्स को नवीन अवधारणाओं के प्रति अधिक उन्मुख बनाने और नए उद्यमियों में रचनात्मक दृष्टिकोण विकसित करने में ये सहायक होगा। रक्षा मंत्रालय ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए इनोवेशन फॉर डिफेंस एक्सीलेंस पहल के जरिए घरेलू खरीद के लिए कुल 1,000 करोड़ रुपए निर्धारित किए हैं। रक्षा मंत्री ने हाल ही में 300 से अधिक स्टार्टअप्स की मदद और रक्षा और एरोस्पेस क्षेत्रों में नवाचार बढ़ाने के लिए अगले 5 वर्ष के लिए लगभग 500 करोड़ रुपए के बजट को मंजूरी दी थी। इन घोषणाओं से युवा उद्यमियों द्वारा विकसित किए जा रहे नवाचारों और उत्पादों को घरेलू खरीद का आश्वासन मिला है। ये 2025 तक 50 खरब डॉलर की अर्थव्यवस्था प्राप्त करने के लक्ष्य में भारतीय रक्षा क्षेत्र को महत्वपूर्ण योगदान देने में सक्षम बनाएगा। देशभर में भाजपा की जन आशीर्वाद यात्राएं जारी हैं। इसी कड़ी में सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर आज हिमाचल प्रदेश में जन आशीर्वाद यात्रा की शुरुआत करेंगे। यात्रा के दौरान कोरोना संबंधी सभी प्रोटोकॉल्स का कड़ाई से पालन किया जाएगा। कोरोना के खिलाफ टीकाकरण अभियान में भारत तेजी से आगे बढ़ रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत देश में अब तक 56,57,00,000 से अधिक कोविड टीके लगाए गए हैं। टीकाकरण अभियान के तहत 18 से 44 वर्ष आयु समूह के लोगों को अब तक 22,53,00,000 से ज्यादा खुराक दी गई हैं। टीकाकरण अभियान के 215वें दिन शाम 7 बजे तक 48,81,000 से अधिक कोविड टीके लगाए गए। वहीं 18 से 44 आयु वर्ग के 25,93,000 से अधिक लाभार्थियों ने बुधवार को कोविड-19 वैक्सीन की पहली खुराक ली। उत्तर प्रदेश सरकार ने कोरोना की घटती रफ्तार के बीच कक्षा 8वीं तक चरणबद्ध तरीके से स्कूल खोलने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य में कक्षा 6 से 8वीं और कक्षा 1 से 5वीं तक के स्कूल खोलने के आदेश जारी किए हैं। आदेश के अनुसार 23 अगस्त से कक्षा 6 से 8वीं तक के स्कूल खोले जाएंगे। वहीं कक्षा 1 से 5वीं तक की ऑफलाइन पढ़ाई 1 सितंबर से शुरू होगी। कक्षाएं 2 पालियों में संचालित होंगी। पहली पाली सुबह 8 से दोपहर 12 बजे तक और दूसरी दोपहर 12:30 से 4:30 बजे तक चलेगी। दोनों पालियों में छात्रों की संख्या 50% होगी। इसके अलावा अभिभावक की अनुमति के बाद ही छात्र पढ़ाई के लिए स्कूल आ सकेंगे। स्कूलों को परिसर में सैनिटाइजर, हैंड वॉश, थर्मल स्क्रीनिंग, पल्स ऑक्सीमीटर और फर्स्ट एड की व्यवस्था करनी होगी। कक्षाओं में छात्रों को कोविड-19 प्रोटोकॉल के साथ बैठने की अनुमति होगी। नागालैंड में आज से अनलॉक के 5वें चरण की शुरुआत हो रही है। राज्य सरकार ने प्रदेश में आज से 2 सितंबर तक अनलॉक के 5वें चरण को लागू करने का निर्णय लिया है। राज्य में अनलॉक के 4थे चरण में जो छूट दी गई थी वो अनलॉक के 5वें चरण में भी जारी रहेंगी। 5वें चरण में जिम का संचालन आधी क्षमता के साथ खोलने की अनुमति दी गई है। पहले केवल 50 लोगों के साथ जिम के संचालन की अनुमति थी। असम सरकार ने कोविड संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए राज्य में कल शाम से रात्रि कर्फ्यू लगाया है। रात्रि कर्फ्यू शाम 7 बजे से सुबह 5 बजे तक लागू रहेगा। राज्य सरकार ने मौजूदा मानक संचालन प्रक्रिया में बदलाव किया है जो अगले आदेश तक जारी रहेंगे। सभी दुकानें, व्यापारिक प्रतिष्ठान,
कार्यालय बैंक शाम 6 बजे तक खुले रहेंगे। कामरूप जिले को छोड़कर निजी वाहनों को एक से दूसरे जिले में जाने की अनुमति होगी। सार्वजनिक वाहनों का आवागमन एक से दूसरे जिले में अगले आदेश तक स्थगित रहेगा। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में प्रौद्योगिकी और शांति स्थापना पर खुली बहस की अध्यक्षता की। विदेश मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि 21वीं शताब्दी में शांति स्थापना के लिए प्रौद्योगिकी और नवाचार को सशक्त पारिस्थितिकी तंत्र से जोड़ा जाना चाहिए ताकि जटिल परिस्थितियों में शांति स्थापना अभियानों में सहायता मिले। उन्होंने शांति अभियानों के लिए प्रौद्योगिकी प्लेटफॉर्म यूनाइटेड अवेयर शुरू करने में संयुक्त राष्ट्र को भारत के समर्थन की घोषणा की। विदेश मंत्री ने कहा कि आतंकवादियों, सशस्त्र समूहों और गैर सरकारी तत्वों की हरकतों के बीच संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षक काम करते हैं। उन्होंने कहा कि शांति स्थापना अब अधिक जटिल हो गई है, इसलिए शांति रक्षकों को सुरक्षित रखने की क्षमता बढ़ाना भी आवश्यक है। जयशंकर ने कहा कि भारत संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों की सुरक्षा के निर्णय के क्रियान्वयन में विश्वास रखता है। उन्होंने कहा कि भारत के दृष्टिकोण में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा सुनिश्चित करने में शांति सैनिकों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। विदेश मंत्री ने कहा, संयुक्त राष्ट्र शांति अभियानों में 174 भारतीय सैनिकों ने सर्वोच्च बलिदान दिया है, जो सैन्य योगदान करने वाले देशों में सबसे अधिक है। उन्होंने कहा, आज 9 मिशनों में 5000 से अधिक भारतीय जवान तैनात हैं। विदेश मंत्री ने कहा कि भारत ने प्रतिबद्धता दिखाते हुए दुनिया भर में शांति सैनिकों के लिए कोविड रोधी टीके की 2,00,000 खुराक प्रदान की है। उन्होंने संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों को वर्तमान खतरों से सुरक्षित बनाने के लिए 4 सूत्री रूपरेखा का भी प्रस्ताव किया। उन्होंने कहा, सुरक्षा परिषद ने संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों के खिलाफ अपराधों की जवाबदेही तय करने के साथ ही शांति स्थापना के लिए प्रौद्योगिकी संबंधी अध्यक्षीय प्रस्ताव को अपनाया है, जो इस मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का पहला दस्तावेज है। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुतेरेस और एस्टोनिया की विदेश मंत्री इवा मारिया लिमेट्स ने भी इस अवसर पर अपने विचार व्यक्त किए। भारत की अध्यक्षता में ये दूसरा महत्वपूर्ण आयोजन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस महीने की 9 तारीख को समुद्री सुरक्षा पर पहली उच्च स्तरीय खुली बहस की अध्यक्षता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की थी। डॉक्टर जयशंकर ने संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस के साथ संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षक स्मारक कार्यक्रम में भी भाग लिया। उन्होंने शांति स्थापना अभियानों में प्राण उत्सर्ग करने वाले शांति रक्षकों को श्रद्धांजलि अर्पित की। दूसरा कार्यक्रम आज आतंकी गतिविधियों से अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को खतरा विषय पर होगा। अफगानिस्तान में तालिबान के खिलाफ लोगों का विरोध जारी है। तालिबान ने इस विरोध प्रदर्शन को कुचलना भी शुरू कर दिया है। विरोध प्रदर्शन के दौरान तालिबानियों द्वारा की गई गोलीबारी में कम से कम 3 लोगों की मौत हो गई, जबकि 1 दर्जन से अधिक घायल हो गए। प्रदर्शनकारियों ने के मुताबिक तालिबान ने यह हमला तब बोला जब स्थानीय निवासियों ने शहर के एक चौक पर अफगानिस्तान का राष्ट्रीय ध्वज लगाने की कोशिश की। अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने यूएई से ही अपने देश के लोगों के नाम संदेश जारी किया है। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि रक्तपात रोकने के लिए उन्होंने काबुल छोड़ा था। उन्होंने उन खबरों का खंडन किया कि राष्ट्रपति आवास छोड़ते समय अपने साथ वो काफी धन ले गए थे। गनी ने फेसबुक पर वीडियो स्ट्रीम से पहली सार्वजनिक टिप्पणी में कहा कि अगर काबुल में वो रुकते तो काफी रक्तपात होता। उन्होंने कहा, सरकारी अधिकारियों की सलाह पर उन्होंने अफगानिस्तान छोड़ा था। गनी ने दावा किया कि तालिबान के साथ उनकी बातचीत बेनतीजा रही थी। वहीं पैसा लेकर भागने के आरोपों के जवाब में गनी ने कहा कि जहां तक पैसा लेकर भागने की बात है तो ये पूरी तरह से बेबुनियाद है। संयुक्त अरब अमीरात ने कहा है कि उसने अफगान राष्ट्रपति अशरफ गनी और उनके परिवार को मानवीय आधार पर शरण दी है। इससे पहले रविवार को तालिबान हमलावरों के काबुल में प्रवेश करते ही अचानक देश छोड़ने के लिए अफगानिस्तान के पूर्व मंत्रियों ने गनी की कड़ी आलोचना की थी। अफगानिस्तान अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष अर्थात IMF के संसाधनों का उपयोग नहीं कर सकेगा। IMF ने यह घोषणा तालिबान द्वारा काबुल पर कब्जा किए जाने के बाद की है। कोष के एक प्रवक्ता ने कहा कि यह कदम अफगान सरकार को मान्यता देने के बारे में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के रुख में पाई जाने वाली अस्पष्टता को देखते हुए उठाया गया है। याद रहे कि IMF की ओर से भेजे गए $370 मिलियन के संसाधन 23 अगस्त को अफगानिस्तान पहुंचने थे। IMF के प्रवक्ता के अनुसार नियम यही है और कोष अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के रुख के अनुसार कार्य करता है। और इसके साथ ही इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए, नमस्कार।